हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो पहले ये वीडियो देखो। भाई देखो, मेरे पास ना कुछ गिफ्ट हैं। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट विनर के लिए भैया ये आईसी ड्रिल है। ठीक है, ये रीलाइफ का बिल्कुल नया प्रोडक्ट आया, अभी आपको शायद मार्केट में देखने के लिए नहीं मिलेगा। ठीक है, फर्स्ट विनर के तो लिए ये है। और जो हमारा सेकंड विनर है, ये सनशाइन की लाइट है। और ये तो अभी आपने देखा कि फर्स्ट सेकंड थर्ड, फर्स्ट के लिए ये आपका आईसी ड्रिल है, सेकंड के लिए एक लाइट है, और थर्ड विनर के लिए एक रोजिन पेन है जो रिलाइफ का। ठीक है, शॉर्ट किलर बोल सकते हो इसे। तो भाई ये वीडियो थी, जिस जिस भाई ने कमेंट किया था, लाइक किया था, बहुत ही अच्छा। 780 पूरे कमेंट हैं इस वीडियो के अंदर। तो इसका यूआरएल कर लेते हैं सर जी हम। कॉपी ये किया यहाँ से कॉपी, और कॉपी करने के बाद ये रैंडमली कमेंट की जो वेबसाइट होती है इस पे पेस्ट कर देते हैं। ठीक है सर, तो ये यहाँ से देखो, इस पे हमने ये कर दिया पेस्ट। ठीक है, तो अब हम करते हैं कि कौन कौन बंदे विनर बनते हैं फर्स्ट और सेकंड और थर्ड। जितना भी होता भाई, अपने हाथ में कुछ नहीं होता, यूट्यूब निकाल के देता और हम आपको विनर चुन देते हैं। और जो भी विनर बनते हैं तो भाई अपना कमेंट करें और हमें बताएं। और दूसरी चीज ये सर कि आप वीडियो बना के नहीं देते यार, जिस बंदे के पास कुछ भी प्रोडक्ट पहुंचा तो कम से कम ये तो बोलो कि सर हाँ हमें मिल चुका है, या हमें अजय भाई ने दिया, जो भी है जैसा भी। ठीक है सर जी, इसने 729 टोटल कमेंट किए हैं। और इस वीडियो में नाम देख लेना, नाम मैं बोलूंगा नहीं, फिर आप बोलोगे कि सर नाम ऐसे कर रहे हो आप। तो जितना भी है ये हो गया, सब काम हो गया, बस स्टार्ट बटन दबा देना है, कौन विनर निकलता। फर्स्ट विनर आपका जो होगा आईसी ड्रिल वाली मशीन, उसको मिल जाएगी रिलाइफ की। ठीक है, ये कर दिया स्टार्ट। रविंदर जी हैं, आपकी वीडियो बहुत अच्छी है। पहले विनर ये थे, इनको ये मिल चुका। ठीक है सर, अब हम इस पे क्लिक करके इन्हें साइड में कर देते हैं। तो ये फर्स्ट विनर इनको निकल चुका है। और ये सारी चीजें अबाउट्स देख लेते हैं। अबाउट्स में कुछ भी नहीं है, होम पेज ये है। और सेकंड विनर कौन होता है लाइट के लिए, अभी देखते हैं। लाइट के लिए सर इस पे हमें क्लिक करना होगा, इस पे। ठीक है सर, रवि, रवि जी हैं, इन्होंने किया है। और फ्लैक्स 559 ओरिजिनल है क्या सर? ठीक है, ये है। तो इनका भी ये हो गया, तो ये साइड कर देते हैं। और जो तीसरा विनर है रोजेन शॉर्ट किलर पेन, जो भी होगा अब वो तीसरा विनर निकल जाएगा। तो भाई अपना एड्रेस हमें सेंड कर सकते हो हमारे नंबर पे। महावीर मोबाइल सुपर। ठीक है सर, इनका ये कमेंट था और ये 3 विनर हो चुके हैं हमारे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करें भाई। हमारे चैनल के साथ ऐसे ही बने रहोगे तो आपको नए नए गिफ्ट मिलते रहेंगे। और इसमें कुछ भी नहीं है, कहीं कोई एडिटिंग नहीं की है। अगर बाहर की शोर शराबा आ रहा हो तो आ सकता है, आने दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये वीडियो ओरिजिनल वीडियो, कोई एडिटिंग नहीं है, कुछ नहीं है, ऐसे ही हम इसको पब्लिश कर देंगे। और यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ऐसे ही नई नई वीडियो आती रहेंगी। ठीक है सर, तो आज की वीडियो हम यहीं पे समाप्त कर देते हैं। 3 मिनट 37 38 39 40 सेकंड। ठीक है, जय हिंद, वंदे मातरम।